माय स्क्रीन इज विजिबल टू यू। यस सो फर्स्ट ऑफ ऑल आई वांट टू आस्क यू व्हाट इज अ पॉलिनोमियल। What is a polynomial? Yes. Okay, types of polynomial आपको पता है? No, sir. Yes, yes, yes. Linear polynomials and cubic polynomials, quadratic, biquadratic. Okay. What are linear polynomials? Linear polynomials, for example, linear polynomials are 2x minus 3 or 4x minus 5 or plus 5. Linear polynomial is 4x plus 2. 4x plus 2, yes. क्यों हम linear बोल रहे हैं इनको? Because their degree is 1. Degree is 1. Give an example of quadratic polynomial. 2x square plus 4x plus 1. Okay. So, you know the meaning of degree? Yes. Okay. What is degree? Degree of the polynomials defines the highest degree of the polynomial. Highest power of the polynomial. The highest exponential power of the polynomial. Yes, it is written in the third line, second line. Highest power of x is called the degree of the polynomial. Okay, ये आपने ninth class में पढ़ा था, ठीक है? Yes. और हम single variable वाले polynomials की ही बात करेंगे. Multi variables भी होते हैं, लेकिन we just talk about the single variable with different degrees. Okay. And mostly we talk about the quadratic polynomial and the cubic polynomial in this class 10. Biquadratic sometimes they ask, and as you did the example question number 4, where two roots, two zeros are given, and they are the question asked to find the two other roots. Enough? So yes. Linear polynomial has a degree 1. Okay. Now the important thing is कि जब हम उसका graph draw करते हैं, okay, linear polynomial का जब हम graph draw करेंगे, तो वो polynomial हमारा x variable ले रहा है या y variable ले रहा है, इस चीज पे depend करेगा, है ना? तो अगर हमारा लीनियर पॉलिनोमियल होगा तो इट विल बी अ लाइन इंटरसेक्टिंग एक्स एक्सिस एट वन पॉइंट ओनली। दिस इज एक्स एक्सिस, दिस इज वाई एक्सिस। तो लीनियर पॉलिनोमियल कट्स द एक्सिस ओनली वंस। ओके, if it is a quadratic, if it is a linear polynomial with variable x, then it will cut the x axis, and if it has a variable y, then it cuts the
y variable at a single point. This is what linear polynomial means. Okay. But okay. Quadratic polynomial, it will intersect at two different points. Okay. Like this. Or this. So here it cuts x-axis at two different points. This graph shows a quadratic polynomial. Or this graph also shows a quadratic polynomial as it cuts the x-axis at two distinct points. So there must be a question related to the graph, and they will ask how many zeros the polynomial has, or which type of polynomial does the graph represent. Okay. Okay. So you will see some questions of such graphical form like this. We have a polynomial in a variable x here, 2x plus 3. Okay. So it will cut the x-axis at a one point only. Okay. At a point only, which is minus 3 by 2 and 0. Okay. Now, the quadratic polynomial, see the graph. It will form a parabola. ठीक है, parabola ये जो curve होता है इस तरह से, this is called a parabola. Yes. So it cuts the x-axis at two distinct points. Can you tell me the zero of the polynomial? What are the zeros of the polynomial in this case? Minus 1 and minus 4. Minus 1 and? Minus 4. Okay, we will only see the value of x here. Okay. Minus 1 and 4 are the two zeros of the quadratic polynomial whose graph is represented by a parabola. Okay. This is the standard form of a quadratic polynomial. Okay. We can write a quadratic polynomial like this only, where a should not be equal to 0. Agar a 0 hoga to ye quadratic nahi rahega, fir ye linear ban jayega. So, a 0 nahi hona chahiye, baki kuch bhi 0 ho jaye usse koi fark nahi padta. Theek hai? Okay. क्लियर. और अगर मेरा पॉलिनोमियल एक्स की फॉर्म में है, अगर मेरा पॉलिनोमियल एक्स वेरिएबल है, तो एक्स एक्सिस को देखेंगे. अगर मेरा पॉलिनोमियल वाई वेरिएबल लिए हुए है, तो वी विल सी द वाई एक्सिस. दिस यू हैव टू अंडरस्टैंड. एवरी टाइम यू डोंट सी द एक्स एक्सिस इंटरसेक्शन, it depends on the variable which the polynomial has. ठीक है, समझ आ गया? Yes. Okay. So again here we have two zeros. Here also we have two zeros. Yes. What about this? Two zeros each. Two zeros. So two zeros, but coincident points. एक ही पॉइंट को कट कर रहे हैं ना? Yes.
तो इसलिए कोइंसिडेंट पॉइंट्स होंगे, मतलब जो हमारा रूट है दो जो जीरो है वो सेम पॉइंट को रिप्रेजेंट कर रहे हैं इसमें, ठीक है। तो यहाँ पे हम कहेंगे इट हैज ओनली वन जीरो, ओनली जीरो इज ए। तो ये इस तरह के इक्वेशन, इस तरह की वैल्यू का बात है जब हमारे पास एक परफेक्ट स्क्वायर वाला आइडेंटिटी लग जाती है, मान लो एक्स माइनस टू होल स्क्वायर हो जाए। तो यहाँ पे टू जीरो तो है इसके, ठीक है, इसके कितने जीरोज है, टू जीरोज हैं, लेकिन उनकी वैल्यू सेम है ना, तो कोइंसिडेंट पॉइंट्स हैं, तो ओनली जीरो इज ए, इस क्वाड्रेटिक पॉलीनोमियल का ये समझना है। अगर वो एक ही पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर रहा है तो जीरो तो एक ही है, ठीक है, क्योंकि कोइंसिडेंट हो गए वो दोनों पॉइंट, कोइंसिडेंट हो गए। इस केस में नो जीरो एट ऑल, कोई जीरो नहीं है इसके अंदर, क्योंकि ये एक्स एक्सिस को कट ही नहीं कर रहा, नो जीरो इन दिस पैराबोला, शुड कट एक्स एक्सिस, देन ओनली इट विल कॉल एज जीरो। हां, बिकॉज़ द पॉलीनोमियल हैज अ वेरिएबल एक्स ना, what is the polynomial here, ax square plus bx plus what b. What is variable here, x, x, so we have to check whether it is cutting x axis or not, okay if the parabola is not cutting x axis then it has no zero at all, okay, so we have three cases, what we have three cases in all, two distinct zeros ho sakte hain, two equal zeros ho sakte hain, aur no zero wali condition bhi ho sakti hai quadratic polynomial mein, samajh gaye kya kaha maine, yes repeat quadratic equations, yes quadratic equations maximum number of zeros in quadratic equation is 2 but it could be 1 and 0 too, maximum jo ho sakte hain wo 2 ho sakte hain lekin wo dono distinct ho sakte hain, do equal root bhi ho sakte hain ya koi zero bhi nahi, theek hai, ye cheez bahut acche se samajhni hai क्योंकि इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है, पढ़ा होगा आपने इसको, हाँ। अभी स्कूल में पढ़ाई स्टार्ट हो गई आपकी, नहीं अभी स्टार्ट नहीं, नहीं। तो क्यूबिक पॉलिनोमियल पे आते हैं, ये हमारे पास क्यूबिक पॉलिनोमियल है x cube minus 4x, ठीक है, दिख रहा है ना ये, yes. अब यहां पर देखो x की कितनी वैल्यूज पर y जीरो हो रहा है, ये जीरो आ गया, x जीरो रखने पे भी जीरो आ गया, x की वैल्यू टू रखने पे भी जीरो आ गया, तो कितने जीरो आ गए यहाँ पे, माइनस टू जीरो एंड टू, थ्री जीरो आ गए, तो क्यूबिक पॉलिनोमियल में थ्री जीरो होंगे, मैक्सिमम थ्री जीरो होंगे, ठीक है। अब इसका ग्राफ जो है वो देखो कितनी है, कितने पॉइंट्स पे इसने कट किया एक्स एक्सिस को, माइनस टू एंड 2 and 0, minus 2, 2 and 0, ठीक है, यहाँ पे ये 0 है, यहाँ पे ये minus 2 है, यहाँ पे ये 2 है, ठीक है,
इसमें इसमें तो वो ओवरलैपिंग टाइप वाला होगा, यहाँ पर 20 20 ठीक है, तो हमारा ग्राफ ऐसे भी हो सकता है, ठीक है। अब या इसने कहा नोट दैट जीरो इज द ओनली जीरो ऑफ ए पॉलिनोमियल एक्स क्यूब, कहाँ पर, इस केस में, इस केस में जीरो इज द ओनली जीरो, ठीक है। कौन सी इक्वेशन बता रहा है वो, y इज इक्वल टू एक्स क्यूब। अगर मैं x की वैल्यू y की वैल्यू जीरो रखूंगा तो x जीरो हो जाएगा, लेकिन y की वैल्यू कुछ भी रखूंगा, कोई और वैल्यू रखूंगा तो वो जीरो नहीं होगा। ऐसे ही इस केस में देखें, x की वैल्यू जीरो रखने पे जीरो हो जाएगा और x की वैल्यू वन रखने पर भी जीरो हो जाएगा, ठीक है भाई। y की वैल्यू x को जीरो रखोगे जैसे ही, वैसे ही y इक्वल्स टू जीरो हो जाएगा, ठीक है, पॉलिनोमियल जीरो हो जाएगा। दूसरे वाले में देखो, अगर मैं जीरो रखता हूं तो ये जीरो हो जाएगा, और अगर मैं वन रखता हूं तो भी ये जीरो हो जाएगा। यस, क्या माइनस वन रखने पे जीरो होगा? माइनस वन, यस, नो नो नो, नहीं होगा, नहीं होगा। माइनस वन रखते पे उसकी वैल्यू माइनस टू आ जाएगी, माइनस वन रखने पे जीरो नहीं होगा, तो सिर्फ दो वैल्यूज पे वो जीरो होगा। तो इसका ग्राफ मैंने आपको समझाई दिया कि अगर हम देखते हैं तो यहाँ पर जीरो इज द ओनली जीरो ऑफ द पॉलिनोमियल, एंड यहाँ पर जीरो एंड वन, दो वैल्यूज जो है वो जीरो कर रही है, तो यही उसने बताया। ठीक है, और आगे चलते हैं इसके अंदर। अब इस फिगर को देखिए, यहाँ पर इस पॉलिनोमियल को देखिए, कितने जीरो हैं इसके, कितना इस केस में, टू, हाउ मेनी इन दिस केस, three, this case two, no one, confusion किस बात की हो रही है? वो x by x का देखो, उसके बाद ही आ जाता है कि नहीं आगे x axis का देख। हाँ, यही ध्यान रखना ना, क्योंकि देखो यहाँ पे इसने polynomial बोला है px, जब इसने px बोला है तो इसका ना वेरिएबल x है, वेरिएबल x है तो आपको x एक्सिस पे ही कंसंट्रेट करना है, y को नहीं देखना बिल्कुल भी, ठीक है, बस ये ध्यान रखना है। okay. अब इस केस में, इस केस में अभी हमने पढ़ा था सेम टाइप ऑफ टू जीरो, ठीक है, यानी कि अगर वन वन या 1.5 जो भी होगा, एक जैसे दो रूट आ रहे हैं, दो जीरो आ रहे हैं। इस केस में हाउ मेनी जीरो इट हैज, फोर। तो ये तो बाई क्वाड्रेटिक हो गया, यहाँ से देखो हमें डिग्री भी पता चल रही है, इसकी डिग्री होगी फोर, इसकी डिग्री स्क्वायर क्योंकि पैराबोला बन गया, इसकी डिग्री वन होगी, इसकी डिग्री क्यूबिक होगी, इसकी डिग्री अगेन स्क्वायर होगी, इसकी डिग्री अगेन वन होगी, तो हम डिग्री भी बता सकते हैं इसके अंदर, हम जीरोज भी बता सकते हैं, ठीक है। तो ग्राफ
से हम बहुत सारी चीजें अभी बता रहे हैं. फर्स्ट वाले के अंदर द नंबर ऑफ जीरो इज वन एज द ग्राफ इंटरसेक्ट द एक्स एक्सिस एट ओनली वन पॉइंट. ठीक है. द नंबर ऑफ जीरो इज टू एज द ग्राफ इंटरसेक्ट एक्स एक्सिस एट टू डिफरेंट पॉइंट. द नंबर ऑफ जीरो इज थ्री वाई रीजन सेम एक्स एक्सिस को थ्री डिफरेंट पॉइंट पे कट कर रही है. ठीक है. तो इस तरह से आपको ग्राफ देख के पता चल जाएगा कि कितने नंबर ऑफ जीरो हैं. और हमारी फर्स्ट एक्सरसाइज सिर्फ इसी चीज पे है. ठीक है. ग्राफ के ऊपर अब आप देखो पहला वाला क्वेश्चन देखो उसमें क्या है. कितने जीरो हैं इसमें ध्यान से देखना. दिस इज पी एक्स जीरो. फर्स्ट वाले केस में जीरो. नो जीरो. सेकंड केस में वन जीरो. थर्ड केस में थ्री जीरो. फोर्थ में टू. फिफ्थ में फोर. देन सिक्स्थ में थ्री. ठीक है. थ्री और फाइव. थ्री है या फाइव है. थ्री थ्री. तो ये तो हमारा ग्राफ का टॉपिक है जो आपका नहीं हो पाया था और हितेश्री का हो गया था. ठीक है. हितेश्री की तबीयत ठीक नहीं है इसलिए आज वो क्लास में नहीं है. तो मैंने कहा तुम्हारा पिछला रिवाइज करवा दूंगा जो रह गया था वो जाएगा. अब आता है रिलेशनशिप बिटवीन जीरो एंड कोफिशिएंट ऑफ ए पॉलीनोमियल. ठीक है. तो यू नो द मीनिंग ऑफ कोफिशिएंट. कोफिशिएंट यस. व्हाट इज कोफिशिएंट. Like in some of the questions we have asked that what is the coefficient of 2x and the number which is with x is coefficient of polynomial. X. Polynomial is written in on the screen. Ax plus b. So the coefficient of x is a. Okay. What about b? B is not coefficient of x. What? B is? Not the coefficient of x. It is a constant term. Okay. Yes. Is it a coefficient of any variable? No. Can I write it like this? Yes. Then? So we can call isn't it a coefficient of x? Yes, it is. Yes, it is. Because in that case, the degree of the variable is zero. We have the variable with a degree zero with b also. Okay. Now, when we have the linear polynomial, we just put it equals to zero in order to find out the zero of the polynomial. So we get ax equals to minus b and x equals to minus b by a. Okay. So minus b by a is the zero of this linear polynomial. ओके. तो ये तो आसान है हमारे लिए निकालना. ओके. अब इसके अंदर हम क्या करते हैं क्वाड्रेटिक वाले केस में जाते हैं. ये हमारे पास एक क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है. इसको फैक्टराइज करना आता है आपको.
मिडल पॉइंट हाँ जैसे भी आता है वैसे करो इसको, नहीं आता तो मैं बता दूंगा, अगर आपको आता है तो आप करो उसको, नहीं तो कोई बात नहीं मैं बता दूंगा, ठीक है भाई। हमने इसके फैक्टर बनाए 2x-6 x-1, फर्दर अगर हम इसको चेक करें तो इसमें 2 कॉमन है, हमने 2 कॉमन ले लिया और हमने इसको और सिंप्लीफाइड फॉर्म में कर दिया x-3 एंड x-1, ठीक है। अब इस पॉलिनोमियल की वैल्यू कब जीरो होगी, इस पूरे पॉलिनोमियल की वैल्यू कब जीरो होगी, ये तो जीरो नहीं हो सकता ना, ये तो वैल्यू फिक्स है, 2 है, कॉन्स्टेंट है ये, तो या तो ये ब्रैकेट जीरो होगा या ये ब्रैकेट जीरो होगा। अगर ये जीरो होता है तो इसका मतलब एक्स की वैल्यू 3 होनी चाहिए, और अगर ये जीरो है तो एक्स की वैल्यू 1 होनी चाहिए, ठीक है। यस, इसका मतलब वी विल गेट 2 जीरोस ऑफ द पॉलिनोमियल दिस एंड द जीरोस आर 1 एंड 3, द जीरोस आर 1 एंड 3, क्लियर? यस, ओके। अब हम ध्यान से देखते हैं इसको, यहां पर जो जीरो निकले ना ये वैल्यू, इसको तो मान लेते हैं अल्फा और इसको मान लेते हैं बीटा, यानी कि अल्फा तो हो गया 3, अल्फा तो हो गया 3 एंड बीटा हो गया 1, ठीक है। ये हमने इसको, इसके जो जीरोज हैं उनको कुछ नाम दे दिया, अल्फा एंड बीटा। तो क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल के जो जीरो होते हैं वो अल्फा एंड बीटा होते हैं, ठीक है। तो ये हमारे पास अल्फा एंड बीटा दो तरह के जीरोस के आते हैं। अब अगर मैं अल्फा और बीटा का सम करूं, यानी कि अल्फा प्लस बीटा करूं, तो क्या आ जाएगा? 4 3+1, यानी कि 4। और अगर मैं इसका प्रोडक्ट करूं, अल्फा बीटा करूं, अल्फा इंटू बीटा, तो क्या आएगा? 3। अब मैं वापस इस पॉलिनोमियल में जाता हूं, इस पॉलिनोमियल में एक्स स्क्वायर का कॉफिशियंट क्या है? 2। तो ए तो है 2, एक्स का कोफिशियंट क्या है? 8। ध्यान से देखो, 8 है या -8 है? -8। -8, ठीक है। और कांस्टेंट क्या है यहाँ पे? 6। ठीक है, अगर मैं आपको कहूं कि मैं बी अपॉन ए, यानी कि बी को ए से डिवाइड करूं, तो क्या आएगा? -4 आएगा, ठीक है। तो ये कुछ 4 जैसा ही आ गया ना, लेकिन साइन चेंज हो गया इसका। इसका मतलब मैं b के इसके आगे माइनस लगा दूं तो इसका साइन चेंज हो जाएगा। इसका मतलब अगर मैं -b/a करूं तो क्या मुझे ये मिल जाएगा? यस, ठीक है, क्लियर हो गया ये बात, समझ में आ गई? यस, ठीक है। तो इसका मतलब जब भी आप -b/a करेंगे तो आपको सम ऑफ द रूट मिल जाएगा, ठीक है। अब आ जाते हैं, मैं अगर c/a करूं क्या आ जाएगा? 6/2, यानी कि 3। ये 3 कहाँ नजर आ रहा है मुझे? अल्फा इनटू बीटा, यानी कि प्रोडक्ट ऑफ द रूट। यस, यानी कि प्रोडक्ट ऑफ द रूट, ये है ना। इसमें मुझे साइन चेंज करने की भी जरूरत नहीं है, यहाँ तो सीधा निकल रहा है। c/a करते ही मुझे प्रोडक्ट ऑफ द रूट मिल जाएगा। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ बेटा कि जब भी मेरे पास क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल गिवन होगा, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल अगर मेरे पास गिवन होगा, तो मैं आराम से सम ऑफ द रूट b
भी बता सकता हूँ और प्रोडक्ट ऑफ द रूट भी बता सकता हूँ विदाउट कैलकुलेटिंग एनी जीरो. मैं जीरो की कैलकुलेशन भी नहीं करूंगा ना, तो भी मैं सम ऑफ द जीरो और प्रोडक्ट ऑफ द जीरो बता सकता हूँ. ठीक है, क्लियर हो गया ये चीज. अगर मेरे पास पॉलिनोमियल है तो मैं सम ऑफ द जीरो और प्रोडक्ट ऑफ द जीरो बता सकता हूँ. क्या आप बता सकती हो? यस. ठीक है, तो हम थोड़ा सा आगे चलते हैं इसको. ये है, बताइए मेरा सम ऑफ द रूट यानी कि अल्फा प्लस बीटा क्या होगा यहाँ पे? इस केस में अल्फा इनटू बीटा, अल्फा प्लस बीटा, पहले अल्फा बट प्लस बीटा की बात क्या बताया था मैंने आपको? -7 ठीक है, तो आपको हमेशा पहले ये करना है माइनस बी बाय ए होता है. ठीक है, फिर वैल्यू रख दोगे तो पता चल. तो प्रोडक्ट ऑफ द रूट क्या बताया मैंने? प्रोडक्ट ऑफ द रूट सी बाय ए. ये क्या है यहाँ पे? 10. 10. ए क्या है? 1. तो 10 क्या गया. तो मैंने विदाउट कैलकुलेटिंग द जीरो मैंने आपको बता दिया कि इसका सम ऑफ द जीरो क्या आएगा, माइनस सेवन आएगा और प्रोडक्ट ऑफ द जीरो क्या आएगा, टेन आएगा. ठीक है, अब हम इसका मिडिल टर्म स्प्लिट करके और इसको सॉल्व करके चेक करते हैं क्या यही आंसर आएगा. ठीक है, तो हम इसका मिडिल टर्म स्प्लिट मेथड यूज करते हैं. मिडिल टर्म स्प्लिट मेथड से किया तो ये मेरे पास हो गया एक्स स्क्वायर. अब मिडिल टर्म स्प्लिट मेथड में आपने थोड़ा टाइम ले लेता, कैसे कर रहे हो मुझे नहीं पता. मुझे क्या करना है, कोफिशियंट ऑफ एक्स स्क्वायर और सी को मल्टीप्लाई करना होता है 10. ठीक है, अब यहां पर इस सिंबल को देखना क्या है, प्लस है. प्लस है तो मेरे दो फैक्टर जो होंगे वो 7 से छोटे होंगे, बस ये ध्यान रखना. अगर यहाँ प्लस साइन है तो मेरे जो दो फैक्टर्स होंगे ना इसके, वो 7 से छोटे होंगे. अब अगर मैं इसके फैक्टर्स बनाऊं तो 1 × 10 बनता है, लेकिन ये तो 7 से बड़ा हो गया. एक 2 × 5 होता है और ये दोनों ही 7 से छोटे हैं, छोटे हैं ना. अब अगर मैं इन दोनों को प्लस करता हूं तो क्या आ जाएगा? 7. वो 7 यहाँ पे लिखा ही हुआ है. तो मैंने इसका स्प्लिट कर दिया मिडिल टर्म, एक्स स्क्वायर प्लस 5x प्लस 2x प्लस 10. ये हो गया एक्स x प्लस 5 प्लस 2x प्लस 5. फाइनल मेरा आ गया x प्लस 5 x प्लस 2. जब मैं इसको इक्वल टू जीरो करूंगा तो x की वैल्यू आ जाएगी माइनस 5 एंड माइनस 2. ये दोनों आ गए. अब अगर मैं इन दोनों को ऐड करता हूं तो क्या आएगा? Add. 7 minus 7. यही आ गया ना सम ऑफ द रूट.
और अगर मैं इन दोनों को मल्टीप्लाई करता हूँ तो क्या आएगा? 10 10 आ रहा है। इसका मतलब मेरा आंसर सही है ये, तो मैं इसका आंसर भी चेक कर सकता हूँ, वेरीफाई कर सकता हूँ इस तरह से, ठीक है। तो इस एक्सरसाइज में आपको मैक्सिमम क्वेश्चंस इसी तरह के मिलेंगे, ठीक है। सम ऑफ रूट, प्रोडक्ट ऑफ रूट फाइंड आउट करना है, वेरीफाई करना है, जैसे मैंने अभी वेरीफाई करके दिखाया आपको, ठीक है। तो ये हमारी 2.2 एक्सरसाइज होगी, वो इसी चीज के ऊपर बेस होगी। 2.3 आपने करी ली है, ठीक है, तो इसको आप करेंगी। 2.1 हमने अभी यहीं पे कर ली, साथ ही साथ कर ली थी, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है इसके अंदर बाकी की एक्सरसाइज। अच्छा, एक चीज और होती है, एक तरह का क्वेश्चन और होता है इसके अंदर। देखो ये वही चीज दिखा रहा है जो मैंने करके दिखाया, ठीक है, ये भी सेम क्वेश्चन है, इसको भी आप कर लेंगे। एग्जाम्पल जरूर करने हैं, ध्यान रखना है क्योंकि इम्पोर्टेंट होते हैं। अब ये देखिए, ये कह रहा है कि फाइंड अ क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल, फाइंड ए क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल द सम एंड प्रोडक्ट ऑफ टू जीरोज आर। अब ये देखो, इसने जीरोज नहीं दिए, इसने सम एंड प्रोडक्ट दे दिया। सम तो ये है और प्रोडक्ट ये है, ठीक है। तो मुझे पॉलिनोमियल बनाना है। अब पॉलिनोमियल बनाने का तरीका सीख लो, आप लिखो एक्स स्क्वायर माइनस सम ऑफ रूट या जीरो इंटू एक्स प्लस प्रोडक्ट ऑफ जीरो, ठीक है। और इस पूरे को आप के से मल्टीप्लाई करो, पूरे को आप के से मल्टीप्लाई कर दो। अब इसका मतलब क्या हो गया, के ब्रैकेट स्टार एक्स स्क्वायर माइनस सम ऑफ रूट कितना दे रखा है, माइनस थ्री एक्स, प्रोडक्ट ऑफ रूट क्या दे रखा है, टू। तो ये हो गया के ब्रैकेट एक्स स्क्वायर प्लस थ्री एक्स प्लस टू। तो ये मैंने क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल भी बना दिया। अगर मुझे सीधा सम और प्रोडक्ट दे रखा है तो मैं क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल भी बना दूंगा इसी तरीके से। तो अब आप इसको देखिए, यहाँ पर ठीक है, क्लियर। तो अभी आप क्या करेंगे, एक्सरसाइज 2.1 कॉपी में करेंगे दोबारा से, और एक्सरसाइज 2.2 भी आप करेंगे। जो प्रॉब्लम होगी वो हम परसों डिस्कस करेंगे, ठीक है, क्लियर। यहाँ तक समझ में आ गया आज? यस। इसकी प्रैक्टिस कर लोगे तो भूलोगी नहीं, अगर प्रैक्टिस नहीं करोगी तो भूल जाओगी। तो कोशिश करो कि आज ही कर लेना, ठीक है। तो